हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये HP का Ryzen 3 लैपटॉप है जो कि बहुत ही स्लो काम कर रहा है। ये लैपटॉप में आज हम लोग NVMe SSD इंस्टॉल करेंगे। इसमें ये लैपटॉप में आपके नॉर्मल हार्ड डिस्क दिया गया है, उस कारण से लैपटॉप इतना ही स्लो काम कर रहा है जो इसको यूज़ करने में बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है। तो हम लोग इसका नॉर्मल हार्ड डिस्क भी रहने देंगे जो कि कंपनी के साथ दिया गया है, 1 TB हार्ड डिस्क है। और साथ में इसको हम लोग SSD NVMe भी इंस्टॉल करेंगे 250 GB, और वो 250 NVMe में हम लोग विंडोज़ को शिफ्ट करेंगे। आप लोग कंटिन्यू वीडियो को देखते रहे दोस्तों, ताकि आप लोगों को समझ में आए जो कैसे हम लोग NVMe को इंस्टॉलेशन करेंगे। फुल्ली वीडियो देखिए दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हैं ये NVMe SSD स्लॉट हम लोग को दिख रहा है। ये हम लोग का HP का 250 GB NVMe SSD है जो कि हम लोग इसको लैपटॉप में इंस्टॉल करेंगे। आप देख सकते हैं, तो हम लोग का देख सकते हैं ये HP का NVMe है। अब इसको हम लोग फिटिंग करेंगे दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, अब हम लोग इसको ऐसे NVMe लगाया जाता है, इस स्लॉट में प्रॉपरली लग जाएगा। और स्क्रू भी है, जो स्क्रू का भी हम लोग टाइट करेंगे। तो NVMe SSD है ये हम लोग का HP का 250 GB, इसको फिट करके लगाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों, लग गया हम लोग अभी SSD NVMe स्लॉट में SSD लगा दी है। अब हम लोग इसको फिर से दोबारा जैसे था वैसा फिटिंग करेंगे और इंस्टॉलेशन चलाएंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं NVMe में हम लोग का विंडोज़ इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। तो आप लोगों को हम माई कंप्यूटर में जाके हम लोग का NVMe 250 GB जो लगाए हैं हम लोग वो दिखाएंगे। Can you help me?